أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام و ناظرین، یہ آج کی پانچویں مجلس ہے، پانچویں نشست ہے جو اسی موضوع پر تفصیلا بیان کیا جا رہا ہے، اور کل ہم اس موضوع پر بسویشور کے جو کلیانی بسویشور کرناٹک کے ان کے حالات سناتے ہوئے ان کے جو بشارتیں ہیں آنے والے وجود کے متعلق، ان بشارتوں تک ہم پہنچے تھے. تو چونکہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے سورہ فتح کی آخری رکوع کی آیت تلاوت کیا ہوں، اس میں یہی اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق، یعنی وہی ذات ہے جس نے اپنے رسول کو دین حق دے کر بھیجا تاکہ اس دین کو تمام ادیان عالم پر غالب کرے. تو یہ دین اسلام جو تمام ادیان کا جامع اور خلاصہ ہے، اس وجہ سے دین اسلام کی خصوصیت تمام مذہبوں میں ایسی ہے جیسے درخت پر پھل ہے یا ندیوں میں سمندر کی مثال ہے. اسی طریقے سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اس جامع دین دین اسلام کی ہے. تو بہرحال اس دین کو دنیا میں غالب ہونا گویا کہ تمام انسانوں پر ایک رحمت ہے، برکت ہے، کیونکہ سارے انسانوں کے جو آپسی اختلافات ہے اس کو مٹانے کے لیے اللہ نے اس دین کو منتخب کیا ہے. بہرحال جو کلیانی بسویشور کے جو بشارتیں تھے جس میں انہوں نے تمام انسانوں کو ملانے کے درد اور تڑپ سے اس لنگایت دھرم کی بنیاد رکھے تھے، اور لنگ یعنی ابھید ہو کر انسانوں کو ملانے کا کام جاری تھا، تو آخر میں جب آپ اس کام کو دنیا میں غالب کرنے کے لیے دعائیں کیے تو ایک وجود کی بشارت جو آپ کے قلب پہ منکشف ہوئی، کھلی، تو اس کو پیشن گوئی کی صورت میں بیان فرمایا جو میں کل تفصیلا آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا. تو اس میں 800 سال سے تقریباً، کیونکہ 1200 عیسوی میں بسویشور یہ بشارتیں دیا اور دنیا سے وہ انتقال فرمائے، تو ان کی پیشن گوئی میں لکھا ہوا تھا بندے و ناو آنند سموستر کے اندی کے یوڑن اور مندے یکپتو. میں 770 سال کے گزر جانے کے بعد میں آؤں گا. اور یہ صرف بسویشور ہی نہیں بلکہ 63 جو پراتن ہیں بسویشور کے، ان کے کال جان کے اندر بھی یہ باتیں مانیشور سوامی اور سروگنی مورتی اور اسی طریقے سے اروتمر پراتن ان کی جو ہے حالات وغیرہ سب لکھے ہیں، بیان فرمائے. تو اب یہ جو لنگایت قوم ہیں بہت بے چینی سے اس وجود کا انتظار کر رہے تھے، گویا کہ وہ اپنے بسویشور کا ہی انتظار کر رہے تھے، کیونکہ بسویشور آ کے ان کے دھرم کا ادھار کرنے والے اور راستہ بتانے والے، اور 800 سال سے جو بسویشور کے انمول وچن ہیں جو ایسے رہبری کرنے والے، راستہ بتانے والے، بھیدوں کو نکالنے والے جو وچن ہیں، وہ وچن پڑھ کر سارے لنگایت متاثر ہوئے تھے. بلکہ جن کے سامنے یہ وچن جو کنڑی زبان جانتے ہیں، اگر ان کے سامنے بسویشور کے وچن پڑھیں تو وہ متاثر ہو جاتا ہے، کیونکہ دوسری زبان والوں کو اس کا جو ہے جو عرفان ہے یا اس کا جو ادھیاتم ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا. لیکن جیسے قرآن کریم جب نازل ہوتا تھا تو وہاں کے لوگ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنے متاثر ہو جاتے تھے کہ آپ کے دین اسلام میں داخل ہو جاتے تھے، کیونکہ اہل زبان اس زبان کے تمام جو ہے اس کے لب لباب کو اور تمام کے زبان کے تمام حقائق کو اور اسے اس کے نشیب و فراز کو جانتے ہیں، اس وجہ سے ان کے دلوں پر گہرا اثر ہوتا ہے. تو بہرحال بسویشور کے جو کالک جان ہیں
दैवे धर्म द मूल भैया, और जो है दया ही धर्म का मूल है। इव नारव इव नारवे अंदिनि से दरय्या, इव नम्मव इव नम्मवे अंदिनि से या, कूडल संगम देव निम्म मने मगम यंदनि से या। ये कौन है, काला गोरा अमीर ये मत बोलो, सबको अपने बोलो। तो ये जो ऐसे वचन है, एक एक मोड़ पर बसवेश्वर के ऐसे वचन है कि आदमी चौंक जाता है। और उसके जैसे अल्लामा इकबाल के अशार हैं कि हर आलिम की जबान पर अल्लामा इकबाल के अशार होते हैं, और वो शेर बोलने से तकरीर में एक रूह पैदा होती है, एक जान पैदा होती है। तो इसी तरह बसवेश्वर के काले ज्ञान के अंदर है। तो बहरहाल कहने का मतलब है कि और एक खास खूबी बसवेश्वर की, बसवेश्वर से ज्यादा वचन लिखने में सर्वज्ञ मूर्ति है। तो सर्वज्ञ मूर्ति उनके तारीख में आता है कि 7 ऊंट वजन किताबें, यानी उनकी जो किताबें अगर जमा करते 7 ऊंट जो है ना वजन हो जाते उठाने के लिए, इतनी किताबें लिखे। लेकिन बसवेश्वर जितना मारूफ है वो सर्वज्ञ मूर्ति नहीं है। और बसवेश्वर एक मजहब के बानी और रहबर, सबकी जबान पर बसवेश्वर है। इसकी खास खसूसियत ये थी कि बसवेश्वर सिर्फ वो अपनी जबान से बात नहीं बोले, बल्कि जो बात बोले उसको अमल करके दिखाए। अमली वजूद होने की वजह से इनकी बहुत बड़ी जो है ना बसवेश्वर की अहमियत है। बहरहाल उनकी जो है कालज्ञान हमेशा लोग जो है लिंगात ये दोहराते रहते हैं। तो ये जो बशारत जो बसवेश्वर के आने की, या आपके जज्बात को लेकर जो वजूद आने वाला है, मैं क्योंकि अल्फाज जो है थोड़े से जो लिंगायतों का जो अध्यात्मिक ज्ञान है उसके एतबार से मैं यहाँ पर दोहराने की कोशिश करता हूँ, तो उसको मैं इसकी वजाहत भी कर चुका हूँ कि कोई भी रूहानी इंसान जब आता है तो वो दूसरे के जज्बात को अपने अंदर रखने की वजह से वो उसी का नेमुल बदल माना जाता है, और उसी का जो है मजहर कहिए, या उसी का जानशीन कहिए, या उसी के काम को दुनिया में बढ़ाने वाला कहिए। ये इस तरह जो है ये रूहानी इस्तिलाहात हैं। इसमें जो है जो अहले इल्म है, अहले तसव्वुफ है, इसको अच्छी तरह समझ सकते हैं। तो बहरहाल बसवेश्वर आना हो या बसवेश्वर के आमाल को दिखाने वाला कोई रूहानी वजूद आने वाला हो, इसमें कोई तफावत या इसमें कोई दुई की बात नहीं है। सब जो है ना इसके अंदर एक ही हकीकत छुपी हुई है। तो आप जो है लिंगायत 800 साल से इतना गहरा इंतजार कर रहे थे कि हजरत साहब कुल्ला आलम फरमाते हैं कि बाज मठों के अंदर झंडे लगा दिए थे कि अब जो है ना बसवेश्वर हमारे आने वाले हैं, और उनका जो है ना झंडा आप यहाँ पर बसवध्वजो नित्य वतन का, यानी बसवेश्वर का जो जो झंडा है वो आप दुनिया में आम होने वाला है। तो बरा इस तरह हर तरफ कर्नाटक के हर इलाके में, खास तौर पर जहां पर बसवेश्वर का जहूर होने वाला था, उस इलाके को भी बसवेश्वर जो है वो अपने काले ज्ञान में बताएं कि वर्विया छब्बिया यरडर मध्य दल्ली ಕುರಿದಡ್ಡಿವನ್ನು ಸಜ್ಜ ಮಾಡಬೇಕೆಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಕೊಡಲಿಯನ್ನು ಪಿಡ್ಕೊಂಡು ಲೋಕದ ಸಿರಿಮರಿಗಳನ್ನು ಕೊಯ್ಯಲ್ಲಿ ಬಂದಾನು ಗುರುರಾಯ. ವರ್ವಿಯ ಛಬ್ಬಿಯ ಎರಡರ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ, ವರ್ವಿಯ ಛಬ್ಬಿಕೆ ದೋಕೆ ಬೀಚ್ ಮೇಲೆ ಗದಗ್ ಆತಾ ಗದಗ್ ಮೇನ ಗದಗ್ ಗದಗಿ ಆಗಿತ್ತು. ಏಕ್ ಜೊನ ಇಸ್ತಿಲಾ ಕನ್ನಡಿ ಜಬಾನ್ ಮೇ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಚಲತಿ ಹೇ ಗದಗ್ ಗದಗಿ ಆಗಿತ್ತು. ಗದಗ್ ಜೊ ಹೇ ಬೈಠನೆ ಕಾ ಗದ್ದಿ ಕಾ ಜೊ ಹೇನಾ ಮುಖಾಮ್ ಮುಖಾಮ್ ಹೋಗಾ, ಯಾನಿ ಈಶ್ವರ ಅವತಾರ ಯಾ ಜೊ ಹೇ ಚನ್ಬಸವೇಶ್ವರ ಅವತಾರ ಜೊ ಹೇ ಉಸ್ಕೆ ಬೈಠನೆ ಕಿ ಜಗಾ ಹೋಗಿ. ये काले ज्ञान के अंदर पूरे नशानात लिखे है। और त्रिकोटेश्वर देवल जो गदक में है उसके बुत जो है ना वो रोएंगे, उसके अंदर जो है ना आवाज आएगी। ये सारे पेशिनगोया जो है सन 1924 में 1924 के वक्त जो है ये पूरे पेशिनगोया आईने की तरह नजर आ रहे थे। तो बड़े बड़े पंडित लोग सब जो है ना इंतजार में बैठे हुए थे। ऐसे वक्त में बहुत से पंडित भी अपना जो है निशान बताने की पेश करने की कोशिश किया, क्योंकि हजारों निशान, एक दो निशान नहीं है, हजारों निशानात जो है उसके मैं कल पढ़ के सुनाया, क्योंकि बार बार ये निशानात दोहराना वक्त जो है ना उसमें ज्यादा नहीं है। इस वजह से कि 12,000 काले ज्ञान के अंदर वक्त क्या होगा, सूरज शक्ल कैसे होंगे, उनके लोग उनके साथी कैसे रहेंगे, उनके दुश्मन जो उनका जो है जो मुकाबला करने वाले उनका क्या अंजाम होगा, और हुकूमतें किसकी रहेगी, हुकूमतें कैसे रद्दबदल होंगी, और जो है ना आसमानी हालात कैसे जो है ना तब्दील होंगे, और जहां जाएंगे ये जो है ना खास करके पेशिनगोई में लिखा हुआ है करदानो कैलाश देंदा मड़गड़ा न बसवड़ना, वो आसमान से दुआ करके बारिश को मांगाएगी, वो जहां जाएंगे बारिश आएगा। ये सारे निशानात उसके अंदर जो है लिखे हुए हैं। तो उस वक्त लिंगायत लोग बहुत जो है ना बेचैनी से ये इंतजार कर रहे थे कि कोई हमारा जो है ना मऊदा जो चंद्रश्वेश्वर वो आ जाए और हमें जो है आजादी दिलाए, या हमें जो है ना धर्म की बात को जो है दुनिया के अंदर कायम करे सिखाए। तो ऐसे असना में हजरत मौलाना सिद्दीकुद्दीनदार चंद बसवेश्वर साहब कुल्ला कद्दुसुल अजीज, आप जो है हालांकि हजरत मौलाना सिद्दीकुद्दीनदार साहब आप सैयदुस सादात हैं, हैदराबाद इलाके में पैदा हुए, इसी बालमपेट यहाँ पर जो है कोड़ंगल के पास में बालमपेट इलाका है,
मदुर तालुके के करीब में बेखराबाद के पास, तो वहां पर आपकी विलायत इसी हैदराबाद से सिर्फ जना 100-150 किलोमीटर के फासले पर है, वहां विदाई थी। आपको कन्नी जबान वगैरह से कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन आपके वालिद ये दक्कन का इलाका निजाम का होने की वजह से गुलबरगा, रायचूर, बिदर ये सब भी जो है ना निजाम के इलाके में आते थे। तो हजरत मौलाना सिद्दीकुद्दीन साहब, हजरत साहब के वालिद जब गुलबरगा में थे तो हजरत आपकी तालीम वही हुई, हजरत मौलाना सिद्दीकुद्दीन साहब की तालीम गुलबरगा में मैट्रिक तक। तो उसके बाद वहां पर कन्नड़ी वगैरह कुछ शुद्ध जो है ना वो सीखे थे। तो इसके बाद ये लिंगायतों को समझाने के लिए आप जो है लिंगायतों में जाके बैठते थे, और जो कर्नाटक इलाके में जहां पर लिंगायत कसरत से है बीजापुर इलाके में, तो वहां पर आपको कुदरती तौर पर, यानी आप अपनी मर्जी से नहीं गए, आप जो है ना आंखों के डॉक्टर थे, आई स्पेशलिस्ट थे, वहां पर जो है बशारती तौर पर या एक कुदरती तौर पर आप वहां पर गए तालीकोट में। तालीकोट में रहने के बाद कन्नड़ी वहां के लोगों को समझाते थे, तो एक मठ में जाकर कन्नड़ी भी सीखते थे। आप जो है कन्नड़ी दा औरत से निकाह भी किए, निकाह करके सिर्फ जो है तबलीग इस्लाम के लिए कन्नड़ी जबान सीखने के लिए आप वहां पर निकाह किए। 5 साल में कन्नड़ी बेहतरीन कन्नड़ी आप जो बयान कर सकते हैं, लोगों को समझा सकते हैं, हजरत साहब खुद आलम जो है वो कन्नड़ी जबान सीखे। तो वहां पर मठों में ये दलायल देकर जो लिंगायतों को समझाते थे तो फौरन मान लेते थे। मैं कल भी ये तफसीली बयान कर चुका हूँ इस पर। तो ये जज्बा आया हजरत साहब खुद आलम को कि ये दलायल पसंद कौम है और इनके अंदर हेर पेच या जो है ना मकर फरेब इनके पास नहीं है, बिल्कुल हक अगर आ गया तो ये मान लेने वाले हैं। तो कन्नड़ी सीखकर पूरे तौर पर इनको इस्लाम के बारे में समझाना चाहिए, ये जो है कोशिशें जारी थी। और इसी जो है असना में हजरत साहब खुद आलम कर्नाटक में मुख्तलिफ इलाकों में दौरा किए और इसके बाद गदक गए। और मैं ये इसलिए सुना रहा हूँ कि ये जो चन्नबसवेश्वर का जो ऐलान है ये बिल्कुल मुतलकन हजरत साहब खुद आलम को, हजरत मौलाना सिद्दीकुद्दीन साहब को ये मालूम नहीं था कि मैं कर्नाटक के लिंगायत कौम का मौदा हूँ और जो है ना ये निशानात यह है, मैं जाकर वहां पर बोलना है। ये चीज जो है ना बिल्कुल आपको इसका इल्म नहीं था, ये पता नहीं था। तो जब आप वहां पर गदक इलाके में गए, जाने के बाद आप जो है ना वहां पर एहतिकाफ में या मराकबे में आप जो है ना गदक में बैठे और यही दर्द लेकर कि मैं ये कर्नाटक इलाके में इन लिंगायतों को इस्लाम को समझाने के लिए बैठा हुआ हूँ, किस तरीके से अल्लाह जो है ना मेरी मदद फरमा। आप तन्हा अकेले गए, आपके एक बड़े भाई थे और आप थे वहां पर गए थे। जाने के बाद में दुआएं कर रहे हैं, रोज दुआएं कर रहे हैं, तो उस वक्त जो है ना आपको गैबी आवाज, गैबी जो है ना एक तौर पर आवाज आई, जो इलाहमी तौर पर आवाज के तू ही चन्न बसवेश्वर है, चन्नना चन्न बसवरना तू ही चन्न बसवेश्वर है। ये आवाज आने के बाद आप ये गौर करने लगे कि मैं तो सैयद ज्यादा हूँ, सैयद सादात, आप जो है ना हसनी वल हुसैनी, यानी आपके वालिद और वालदा दो की तरफ से भी आप सैयद ज्यादा हैं। और बहुत से लोगों को ये गुमान है कि आप जो है ना चन्न बसवेश्वर नाम है तो लोग नॉन मुस्लिम समझते, ऐसा नहीं है, बल्कि आप जो है सैयद सादात हैं और आपका जो सिलसिला है वो हजरत हाशम पीर रहमतुल्लाह अलैह से जो है ना मिलता है। आपका जो खानदान है बगदाद से आया है, बगदाद से मुल्तान, मुल्तान से बेजापुर, फिर बेजापुर से मद्रास है, मद्रास से हैदराबाद, इस तरह जो है आपका खानदान जो है वो सादात खानदान यहाँ पर मुख्तलिफ इलाकों को फिरते हुए हैदराबाद में यहाँ पर जो है ना आबाद हुआ। तो उसी जो है खानदान से हजरत कुतुबुल्लाह आलम जो है आप पैदा हुए। तो सिर्फ तबलीग इस्लाम के जज्बे में आप हिंदुस्तान के तकरीबन जो है इलाकों में आप जो है ना दौरा किए। तो वहां पर कर्नाटक में आप बैठे हुए थे गदक में, तो आपका आवाज आई तू ही चन्न बसवेश्वर है, और ये चन्न बसवेश्वर पर आप गौर करने लगे कि मुझे चन्न बसवेश्वर क्यों पुकारा जा रहा है, क्योंकि मुसलमान है तो आपको जो है ना वली, गौस, कुतुब, अब्दाल, इस तरीके की आवाज आना चाहिए था और इस तरीके के मरातिब जो है ना आपको बताना चाहिए था, लेकिन चन्न बसवेश्वर की आवाज आ रही है। तो जब आप गौर करें, क्योंकि कन्नड़ी तो जानते थे आप, और जो है इस पर गौर करने लगे और उसके बाद में लिंगायतों से कुछ बातें जो है ना समझाने के बाद उनकी तरफ से जो काले ज्ञान है, पेशिंगुया है, वो भी जो है ना कुछ दोहराते रहते थे मैदान में। तो उस वक्त जो है आपको इस पर गौर व खोज करने के बाद ये वाजे हुआ, ये खुला कि ये जो लिंगायत लोग जो अपने एक मौदा का इंतजार कर रहे हैं कि दर हकीकत ये चन्न बसवेश्वर ये वही सिफत वाला वजूद यहाँ पर आएगा, ये इनकी किताबों में लिखा हुआ है। और चन्न बसवेश्वर के माने होते हैं चन्न माने सच्चा, बसवा माने बंदा, ईश्वर माने अल्लाह, अल्लाह का सच्चा बंदा। अगर इसको अरबी में अगर तर्जमा करेंगे तो होता सिद्दीक अब्दुल्ला, यानी सिद्दीक सच्चा अल्लाह का बंदा। इसी को कन्नड़ी में चन्न बसवेश्वर, ईश्वर जो है ना खुदा को बोलते हैं,
और चंद जो है ना वो सच्चा या नेक सादिक इंसान को, और बसवा जो है ना वो बंदे को कहते हैं। तो चंद बसवेश्वर के सीधे सीधे माने में अल्लाह का सच्चा बंदा, और आपका जो पैदाशी नाम है वो सिद्दीक है, और सिद्दीक के और चंद बसवेश्वर के हम माना जो नाम है, इस वजह से आप जो है ना ये मुनासिब समझे कि इनके पास जब पेशन गोया है तो इनकी जो है किताबों में वो नशानात क्या क्या है। तो जब आप ये काले ज्ञान को देखे और वो जो जहाँ पर मड़ेवालैया जो कल मैं सुना रहा था कि बसंत बागेवाड़ी का जो पंडित है या वहां का जो पुजारी है, उसने जो काले ज्ञान हजरत साहब कबला आलम को दिए थे उसके अंदर भी ये, और उस वक्त उसने ये कहा था कि हमारे पास लिखा हुआ है कि हमारे जो आने वाले बसवेश्वर है वो मुसलमान के रूप में आएंगे, तो आप तुम्हारे मुसलमानों में आने वाले हैं तो आप जो है ना बेहतरीन कन्नड़ी जानने वाले, समझाने वाले और इतना धर्म का ज्ञान रखने वाले, जरूर आपसे मुलाकात हुई तो आप जो है ना वो उनको दे देना। तो ये भी जो है दरपर्दा अल्लाह की तरफ से एक इंतजाम है कि वो काले ज्ञान भी आपके सामने थे, तो वो आप जो है ना नशानात अपने हाथों में और अपने वजूद में देखे कि जो इनके काले ज्ञान में लिखा हुआ है, वरगल्ला शरमेच्च करलिंग जपमाले परमात्म निजमिणु पिड़कोंडु परब्रह्म बंद लोकक्के मर्तद कुरिगळिगेनु तिळियदु ಶೋಲಧನ ಪರಶು ಕೊಡಲಿ ಬಿಲ್ಲು ಬಾಣ ಪಿಡಿಕೊಂಡು ವರಷಭ ಮುತ್ರೆಯನ್ನು ಧರಿಸಿಕೊಂಡು ಶಂಖ ಚಕ್ರ ಗದಾಪಣೆಯನ್ನು ಪಿಡಿಕೊಂಡು ಅಲ್ಲಮ ನಾನೆಂಬ ರಣಕಂಬ ಹೊಡೆದು ಜಗದೊಡನೆ ಚಂದ್ರಶೇಖರ ಚನ್ನ ಬಸವನ್ನು ಬಂದು ಜಗದು ಧಾರ ಮಾಡುವದ ಪೇಶಾನ್ ಪರ ಜೊ ಚಾಂದ ಕ ನೂರ್ ಜೊ ಆಪ್ಕೆ ಪೇಶಾನಿ ಪರ್ ನಜರ್ ಆಯೇಗಾ ಆರ್ ಜೊ ಹೈ ನಾ ಘನಿ ದಾಡಿ ಹೋಗಿ ಆರ್ ಜೊ ಹೈ ನಾ ಸರ್ ಮೇ ಬಾಲ್ ರಖನೆ ವಾಲೆ ಹೋಂಗೆ ಯೇ ಸಾರೆ ನಶಾನಾತ್ ಆಪ್ ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋ ಮೇ ದೇಖೆ ದೇಖನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಜೊ ಹೈ ಆರ್ ಹಾಲಾತ್ ಜೊ ಉಸ್ ವಕ್ತ್ ಜೊ ಹಾಲಾತ್ ಹೈ ಆಪ್ ಜಹಾಂ ಜಾಯೇಂಗೆ। और आपको जब से होश आया ये पेशन गोया तो आपको जो है 40 साल की उम्र में आपको दस्तियाब जो ना हुए चंद बसवेश्वर को आपको खुदा की तरफ से बताया जाने के बाद। लेकिन जो है आप जब से शऊर में आए उस वक्त से आप देखते हैं आप जहां जाते वहां पर बारिश आता, और जहां पर जो है ना आप दुआ करते वहां पर बारिश होती, 24 घंटे के अंदर कई नकले मुकाम आप करते हैं तो आपकी पूरी उम्र में आप जहां जाते थे वहां पर बारिश आती थी। तो यही निशान जो है यहाँ पर लिखा हुआ है कन्नड़ी काले ज्ञान में, करेदानो कैलास दिन मलगड़ा बसवर्ण, वो आसमान से जो है आकाश से जो है बारिश बारिश जो है ना बरसाएगा। तो यह सब जो है ना नशानात अपने अंदर देखे। देखने के बाद 7 फरवरी 1924 उस वक्त जो है आप ये ऐलान करने के लिए एक इश्तेहार निकाले और सारे बड़े बड़े पंडितों को, वहां के लिंगायत स्वामियों को और लिंगायतों के जो पुजारी है ज्ञानी है उन लोगों को सबको जमा करे गदक के अंदर, जमा करके बताए कि तुम जिस वजूद का इंतजार कर रहे हैं और तुम्हारे पास ये खुले तौर पर लिखा हुआ है कि वो मुसलमान सैयद घराने में पैदा होकर आएगा और वो कुरान हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान पकड़ कर आएगा, तो 800 साल से जिस इंतजार में तुम बेचैन बैठे हुए हैं और मठों में झंडे जो है ना लगा के बसवेश्वर के तुम इंतजार कर रहे हैं, तो अब जो है वो तुम्हारी जो इंतजारी का जो वक्त है वो पूरा हो गया है। जो नशानात वाला वजूद तुम्हारे पास आने का ये जिक्र है वो सारे नशानात मेरे अंदर मौजूद है, और जो है मेरे सीधे कल्ले पर, आपके सीधे कल्ले पर सिया खाल था ये तक के जहां पर जो है लिखा हुआ था, और सूती अबाएं जो पहनेंगे यानी जो लिबास पहनेंगे वो काहू करेगा हसर रुम्बालू काव्यंगी सारा भी जारा लूंगी गड़ू और तालीकोट में शादी होगी, ये सारे जो है चीजें लिखे हुए थे। तो आप जो है ना उन लिंगायतों को बताए कि तुम्हारे जो बसवेश्वर आने वाले थे वो मेरी सूरत में आ चुके हैं, और तुम इस वक्त अगर नजात पाना चाहते हो तो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लो, यही जो है तुम्हारे नजात का सामान है। और बसवेश्वर के किताबों में खुले तौर पर ये लिखा हुआ है अल्लाह अंदर प्रभु यल्ला मोहम्मदम बसवा सल्लाह माड़ी पुद्र वल्लापुरी, यानी जो जिसको हम अल्लाह कह जो प्रभु करे वही खुदा है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने का और आपका कलमे का तस्करा जो है कई लिंगायतों के मठों में लिखा हुआ है। तो बहुत से लिंगायत लोग जो हकीकी मानों में इंतजार कर रहे थे आपके हाथ पर जो है ना उस वक्त में इस्लाम कबूल करे ईमान लाए, 700 पंडित लिंगायतों के आपके जो है दस्ते मुबारक पर इस्लाम कबूल करते हैं, लिंगायत पंडित उसमें दूसरे भी वहां पर शामिल है, खासकर ज्यादा जो तादाद थी वो लिंगायतों की थी, वो लिंगायत पंडित थे। और वो ऐसे नहीं बल्कि जो है वो आप ऐलान करते ही कबूल कर लिए, बल्कि आपके पूरे हाथों के नशानात देखते थे, जो हमारे किताबों में लिखा हुआ है वो नशानात आपके मौजूद हैं, और आपके जो है ना नशानात वाकई कुदरती नशानात है या बनावटी नशानात है। ये जो है तहकीक करने के बाद धड़े से जो है धड़ल्ले से लोग जो है ना इस्लाम में दाखिल हो रहे थे,
और ये इस्लाम का जो है ना एक ऐसा जो है ना रूहानी रास्ता है, एक ऐसी जो है ना रूहानी ताकत, रूहानी हथियार है गोया के लोगों को उनके दिलों में मोहब्बत पैदा करके इस्लाम की तरफ लाने का सामान था। यानी कि किसी को डरा धमका कर जो है ना किसी को जोर जबरदस्ती करके इस्लाम की तरफ ला रहे हैं, बल्कि उनके दिलों में उनको जो है इस्लाम से शीर व शकर की तरह गोया के बसवेश्वर ही के जो है ना मजहब को, जो उन्होंने इस्लाम को जो है ना जो पसंद किया था उसी मजहब को लेकर ये वजूद रूहानी वजूद आया। तो बहरहाल आपके जो है निशानात देखे, बारिश का निशान देखे, खास करके जब हजरत कुतुब आलम जब बेलगाम गए, बेलगाम जाने के बाद कसीर तादाद में वहां पर लिंगायत और दूसरे लोग भी जो है वहां पर जमा हुए थे, तो आप वाज रखने के लिए ऐलान करते हैं, तो उस वक्त जो है ना ये बरसात का मौसम था और बारिश वहां पर मलेनाड़ जो है कड़े में मड़े बरसात मलेनाड़ यानी जो है ना बारिश का इलाका था, तो ये जो है बारिश कसरत से जब शुरू हो जाती थी तो एक एक महीना डेढ़ डेढ़ महीने तक बारिश नहीं रुकती थी। उस वक्त जो है ना आप बयान का जो है मुकर्रर करने का ऐलान कर रहे थे, तो वो लोग बोले कि बारिश शुरू हो गई है, अब यहाँ पर बयान नहीं हो सकता। तो आप फरमाए कि बारिश जो है ना मैं दुआ करने से रुकती है, मैं दुआ करने से, आप मेरे जलसे का ऐलान करो बारिश रुक जाएगी, जब रूहानी बारिश होती है तो यह मादी बारिश बंद हो जाती है। तो ताजुब है, उसके बाद वो जलसे का ऐलान करे, बारिश जो है रात में मगरिब के बाद तारे निकल गए, बारिश रुक गई, और दूसरे दिन जो है ना जलसे का ऐलान करे थे, जलसा हुआ। तो ऐसे और दावणगेरे में खास करके हजरत साहब कुतुब ने जिक्र किया, दावणगेरे के अंदर डेढ़ महीने से तकरीबन डेढ़ दो महीने से पीक जो है ना जब खेतों में जो है पीक जो है ना पेर दिए थे, लेकिन उसमें बारिश नहीं होने की वजह से वो मल के सूख जा रहे थे। तो जब वहां पर गए हजरत कुतुब आलम तो लोग जो है ना सुनने के लिए कुछ मतवज्जे नहीं हो रहे थे, तो जलसे में आप ऐलान करें मेरी बात को गौर से सुनो कि मेरी तकरीर खत्म नहीं होने पाएगी, यहाँ पर बारिश आएगा। तो ये जुमला सुनते लोग जो है ना एकदम सकते में आ गए कि बारिश के तो बिल्कुल शिद्दत से मुंतजर थे, ये बारिश कैसे आएगी। तो बोले वहां के जो स्वामी है पंडित लिंगायत, तो बोले अगर आपके बोलने के मुताबिक यहाँ पर बारिश है तो पूरे दावणगेरे को आपके जो कदमों पर डाल दूंगा। तो उसके बाद हजरत फरमाते हैं कि जरूर जो है ये बारिश आने वाली है। तो आप 10-15 मिनट बयान नहीं कर रहे थे कि एकदम बिजलियां कड़कना शुरू हो गए, अबर छा गई, उसके बाद बारिश, इतनी बारिश आई, डेढ़ महीने की बारिश एक रात में जो है ना वहां पर बारिश है। तो ये निशान देखे आपके वहां पर आने का, तो ये देखकर कई जो ना लिंगायत आपके हाथ पे ईमान लाए, इस्लाम कबूल करे, और बहुत से लोग ये समझ के कि जो है इन्हों कुछ जो है ना अपने तौर पर ये कर रहे हैं, कुछ जादू भानामती कर रहे हैं, इस तरीके से जो है इन्हों अपना मजहब फैला रहे हैं। बहुत से लोग खिलाफ भी थे, वो लोग जो है ना कोर्ट में आपके खिलाफ जो है ना केस दायर करे, धारवाड़ कोर्ट में केस दाखिल करने के बाद के ये बोले कि मुसलमान ये गोश्त खाने वाले, इस्लाम का नाम लेने वाले, कुरान पढ़ने वाले, और ये कह रहे हैं कि हमारे ये बसवेश्वर है, तो हम जो है ना इनको कैसे मानेंगे। तो और हजरत साहब कुतुब आलम जो है ना दीनदार चंद, ये नहीं कि जो है ना बसवेश्वर, बहुत से लोग क्या है लिंगायतों में जाके लिंगायत के हो जाते हैं, कोई भी लिंगायत अपने जो है ना गुरु का नाम मुसलमान के नाम के साथ मिला के नहीं रखते। हजरत साहब कुतुब आलम के मुतालिक लिखा हुआ है, दीनदार चंद बसवेश्वर हिंदू तुर्कुर वंदायगी नड़दारू दीनदार चंद बसवर्ण बरवागा। दीनदार जो है लगाने से लिंगायतों के अंदर, गैर कौम के अंदर जो है ना उनके अंदर हैबत पैदा होती, भाई ये चंद्रशेखर तो सही है, ये दीनदार क्यों लगा हुआ है, और इधर मुसलमान के पास अगर रहेंगे तो भाई ये सिद्दीक तो सही है, सिद्दीक दीनदार तो ठीक है, फिर ये चंद्रशेखर क्यों लगा हुआ है। ये दो तरफ भी जो है ना इससे जो है ना वो तकलीफ लोगों को पहुंचती है, लेकिन ये दोनों का माना एक ही है, क्योंकि जबान का भेद निकाल कर इंसानों को मिलाना है। अगर ये जबान के भेद में अगर पड़े रहेंगे कभी जो है इंसान आपस में एक दूसरे से मिल नहीं सकते। पानी, वाटर, नीर, ये जबानें अलग है लेकिन इसका मतलब एक ही है। तो इसी तरह जो है मुसलमानों के अंदर बसवेश्वर के जो पाकीजा तालीमात है उससे मुसलमान नाशना थे। उनको ये बताया कि बसवेश्वर वो इस्लाम के दुश्मन नहीं है, बसवेश्वर जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नहीं है, बसवेश्वर इस्लाम के शहदा है, इस्लाम से मोहब्बत करने वाले हैं, और बसवेश्वर की तालीमात में तौहीद का तस्करा है, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का तस्करा है। ये जो है ना मुसलमानों को बोलने के बाद बहुत से लोग बसवेश्वर की जो है तालीमात पर गौर करने लगे, और लिंगायतों को यह बताया गया कि मुसलमान या हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जो है ना कोई अलग मजहब नहीं लेके, बल्कि जो बसवेश्वर जिसको जो है ना चाहते हैं, जो मजहब की जो है उनके अंदर मोहब्बत थी और जो मजहब को जो है ना पैरवी करते थे वही जो है ना इस्लाम, इस्लाम के माने शांति है। तो बहरहाल ये दो कौमों के दरमियान इख्तलाफात को खत्म करने के लिए आप जो है अपने निशानात और बयानात पेश करें। तो बहरहाल बहुत से लिंगायत आपके निशानात देखकर इस्लाम के दायरे में,
बाज लोग जब केस दाखिल करे तो वहां पर अपने जो है ना जो उनके जो हल्फनामे थे या उनके जो अपने बातें थे वहां पर जो है ना वो करे फाइल करे कि ये हमारे मुसलमान कैसे जो है ना हमारे गुरु हो सकते हैं अवतार हो सकते हैं। तो उस वक्त जो है हजरत साहब कबीला आलम वहां पर ये पूरे काले ज्ञान को पेश करे। अगर मैं इनको जो है ना मैं गोश्त खाने वाला हूँ गलत नजर आ रहा हूँ तो फिर उनकी किताबों में ये क्यों लिखा हुआ है कि मुसलमान रूप हो सकते तंदान हुसैन आए माड़ी बंदानु बसवा प्रभु मोहम्मद नबी साहेब मसहफरदेनंदानु सैयद रात मदली शरण उद्देशानु मुसलमान मल्लिनाथ पसर पड़दवनु ये सारे जब मूसा अल्लाह मूसा पूजल्ला ओंकारा परब्रह्म जगत गुरु ये सब जो है ना मुसलमान के रूप में आएगा सैयद के घराने में आएगा और जो है 101 जात को जो है ना एक मुसलमान रूप साक्षात शिवतान मुसलमान रूप तंदन हसन माड़ी बंदानु बस प्रभु ये जो है ना साक्षात शिवा हमारा वो मुसलमान के रूप में आएगा नया कानून बना के आएगा और उसके ये नशानात होंगे और ये जो नशानात है वो मैंने अपनी तरफ से जो है ना आर्ट करके नहीं बनाया ये कुदरती नशानात है मेरे अंदर। आपके हाथ में जो है ना जो लकीरें थे वो लकीरें जो है ना जिसमें तस्बीह है चिमटा है इंसान का आधा निशान है और जो है ना उनके मुताबिक जो है ना डुगडुगी है यानी जो है ना जो बजाने वाली ये सारे नशानात है। पेशानी पर चांद का नूर जो है ना आपके नजर आ रहा है और जो है कल्ले पर जो है सिया खाल ये नजर आ रहा है जो किताबों में लिखे वो पूरे किताबें आप जो है ना जज के सामने पेश करें। पेश करने के बाद मुझे गलत साबित करो और उस वक्त ये ऐलान निकाले कि मुझे अगर झूठा इनका जो है ना चंद बस जो मैं मुसलमान पैदा होकर इनके जो है ना मजहब का गुरु बनने की मैं कोशिश कर रहा हूँ अगर इनके मुताबिक अगर गलत है तो अगर ये गलत साबित करे तो 5000 रुपए का इश्तिहार उस वक्त हजरत साहब कबीला आलम निकाले। जो 5000 रुपए बहुत बड़ी रकम है 5 लाख से बढ़ के आज के अगर एतबार से अगर देखेंगे तो आप जो है ऐलान करें कि मुझे गलत साबित करो तो वहां पर 2 महीने 1 महीना 10 दिन यानी 40 दिन तक जो है ये केस चला आप पर। उसके बाद अंग्रेज जज ये भी नहीं कि मुसलमान है तो अपने मुसलमान की मोहब्बत में फैसला दिया या लिंगायत होता तो वो लिंगायत जो है ना अपने गुरु की भक्ति में बसवेश्वर के काले ज्ञान गलत ना हो जाए उस पर फैसला दिया ये जो है ना सोचा जा सकता था। लेकिन ये दोनों के दरमियान जो है ना ये फरीक सान तीसरा जो है मजहब का ईसाई एल एन ब्राउन जज जो है अंग्रेज जज था उसने जो है ये सारे नशानात और बयानात देखने के बाद उसने फैसला दिया दिस इज मैन हु यूनाइट हिंदुइज्म एंड मोहम्मदनिज्म ये इंसान हिंदुइज्म और मोहम्मदनिज्म को यूनिट करने वाला है यानी मिलाने वाला है संगमनाथ है खुद ये अंग्रेज की जो है अल्फाज है अंग्रेज जज की जो है ना अल्फाज है। तो बहरहाल उसमें ये बताया गया कि चंद बसवेश्वर की जो नशानात है ये तुम्हारे जज जो है मजिस्ट्रेट पूछे कि इन्हों जो नशानात जो बता रहे क्या तुम्हारी किताबें में वाकई में लिखा हुआ है तो अब वो उनकी किताबों में लिखा हुआ था। आज भी हमारे पास उनके ओरिजिनल किताबें जो है लिंगायतों की किताबें हैं उनकी जो है ना किताबों के जो मठों के अंदर जो छपी हुई है उसमें वो मौजूद है हमारे पास जिसमें जो है मुसलमान के रूप में आने का तस्करा है। ये सारे चीजें जब उनके सामने पेश करे तो बोले कि बिल्कुल हमारे पास लिखा हुआ है। तो जब वो मजिस्ट्रेट जज ये बोला कि जब तुम्हारे पास तुम्हारे किताबों में लिखा हुआ है कि मुसलमान रूप में आएंगे तो फिर जो है ना तुम क्यों इनकार कर रहे हो इनका तो तुम जो है अगर हर धर्मी से अगर ना माने तो ना माने लेकिन जो ये दावा कर रहे हैं बिल्कुल ये तुम्हारी किताबों के मुताबिक कर रहे हैं। तो उस वक्त जो है उन लोगों को ये कानूनी तौर पर हजरत साहब कबीला आलम फरमाते हैं कि अब जो है ना मजहबी ने कानूनी तौर पर मैं तुम्हारा अवतार हूँ मैं तुम्हारा चंद बसवेश्वर अवतार हूँ ये बात बोले। बोलने के बाद बहरहाल उसमें बहुत से जो रास्तबाज होते क्योंकि हर रूहानी इंसान की मुखालिफत भी हर दर अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए और हजारों नशानात आपके यहूदियों की किताबों में थे नसरानियों की किताब में थे मजूसियों की किताब में थे खुद हिंदुस्तान के मजहबी मुकदस किताबों के अंदर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नशानात हैं तो सारे इंसान जो है ना वैसे तो जो है बेधड़क जो है ना आपके कदमों पर आकर गिर जाना चाहिए था इस्लाम में दाखिल होना चाहिए था लेकिन एक हरधर्मी जो है ना उनके अंदर होती है वो हक को नहीं मानते इन्ना वजदना आबाना कज़ालिक यफ़अलून वो कहते हैं कि हमारे बाप दादा जो करते थे वही करेंगे हम ये नए दिन को क्यों मानेंगे। तो यही चीज जो है यहाँ पर लिंगायतों के अंदर उनके अंदर जो है चंद लोगों के अंदर ऐसी पैदा हुई तो कानूनी तौर पर हजरत साहब कबीला आलम जो है अपने वजूद को मनवाए और ये लिंगायतों को ये ऐलान करे कि तुम जो है जिसका इंतजार कर रहे थे वो इंतजार खत्म कर दो और जो है वो वजूद जिसका तुम इंतजार कर रहे थे 800 साल से मेरी सूरत में जो है ना वो जाहिर हो चुका है और आप मैं जो है ना आ चुका हूँ। इस जरिए से आप कर्नाटक के मठ मठ और कर्नाटक के हर इलाके में बड़े बड़े पंडितों से मिलकर आप जो अपने नशानात और बयानात जो है ना पेश किए। ऐसे नहीं कि आप हैदराबाद में बैठकर कुछ किताबें जो है ना शाये करते गए और लोग जो है ना आपको जांचे नहीं परखे नहीं ऐसा नहीं था। आप जो है ना श्रृंगेरी शंकराचार्य के मठ को गए
आप बड़े हनुर जो है ना मठ को, लिंगायतों का सबसे बड़ा मठ है वहां पर जो है गए, हुबली सिद्धार्थ मठ में गए, हुबली मूरसाविर मठ में गए, और जो ना बेलगाम के मठों में गए, चिकोड़ी के मठों में गए, गुलबर्गे के मठ में गए, बसव कल्याण के मठ में गए, इस तरह रायचूर के जो है ना मठों में गए, बल्लारी के मठों में, गदक के, ये तमाम जो है ना कर्नाटक के हर इलाके में, बिदर के, भालकी के, भालकी पटर देवर स्वामी की जो है ना मठ में आप जाकर वहां पर भालकी के तालुक से जो है आपके नशानात और पूरे जो है काले ज्ञान लिखे हुए, भालकी में जाकर आप जो है ना वहाँ के बिदर के पूरे बिदर में जलसा करे, भालकी में जलसा करे, भालकी के लिंगायतों को वहां पर जाकर समझाए। तो इस तरह जो है कर्नाटक का कोई इलाका नहीं छूटा, चित्तलदुर्ग की जो है ना चिकमंगलूर इलाके के अंदर पूरे जो है ना लिंगायत, ये जो बाड़ेहनूर श्रृंगेरी जो है ये जो है ना चिकमंगलूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, बेंगलुरु के बड़े बड़े मठों के अंदर, और बेंगलुरु के बड़े बड़े जो है ना पंडितों को जो है ना वहां पर कंटोनमेंट में, और दूसरे इलाके में जो बसवनगुड़ी जहाँ पर जो है ना बसवेश्वर के नाम से महिला बसा हुआ है, वहां रहकर लिंगायतों को जो है ना दीन इस्लाम की दावत देते रहे, और टुमकुर में जहां पर टुमकुर से दीनदार चंद बसवेश्वर आप जो है ना पर्चा निकालकर हर महीना शाया करते थे, और इसमें यही जो है ना नशानात और बैयानात पेश करते थे कि तुम मैं कर्नाटक में बैठकर एक मुसलमान तुम्हारे बसवेश्वर के नशानात और बैयानात के मुताबिक हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमे को, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान को, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को जो पेश कराऊं, जो बसवेश्वर जो है ना इसको पसंद करे थे। आप जो है टुमकुर के अंदर बैठकर मैसूर इलाके में बड़े बड़े जो है ना पंडितों से, यानी कि ऐसे छोटे मोटे कोई जो है ना आप आम सड़क पे चलने वाला आदमी है उससे नहीं, मैसूर के बड़े जो है ना मंत्री का, बड़े जो है ना राजा का मंत्री जो है ना कुर्बसप्पा नाम का जो है ना बहुत बड़ा पंडित था और जो है ना आचार्य था, उससे हजरत साहब कबला आलम का जो है ना मुनाजरा होता है, जलसा होता है बेंगलुरु के अंदर, जिसमें जो है हजरत साहब कबला आलम यह ऐलान करे कि मैं मेरे जो नशानात और भजनात है पूरी भरी महफिल में जो है मैं ऐलान करने वाला हूँ, तो वाकई कई जो है ना सवाल आध्यात्मिक जो है ना तत्व ज्ञान पर वो सवाल किया, उसके बाद में जो है वो मुतासिर होकर हजरत साहब कबला आलम की जो है पेट में जो है ना सर जो है ना झुका कर ऐलान करता है कि नाने नीनू नीने नानू, यानी मैं जो हूँ वो तू आप है, आप जो है वो मैं हूँ। हालांकि वो मंत्री था और पंडित भी था, इतने बड़े बड़े जो है ना पंडितों को हजरत साहब कबला आलम अपने नशानात और भजनात दिखाए, कोई जो है ना इसको गलत साबित नहीं किया, और ये एक बहुत बड़ा जो है ना रूहानी जो है ना हथियार है, रूहानी रास्ता है लोगों को इस्लाम की तरफ लाने का। बहुत से मुसलमान ये समझते हैं कि भैया इस्लाम में कि शिर्क बिद्दत का रास्ता है, कि चंद बसवेश्वर से क्या जो है ना मुसलमानों का लेना देना है, ये मुसलमानों के लिए कोई लेने देने का मामला नहीं है, लेकिन उन कौम के लिए जो 800 साल से इंतजार करें उनके लिए तो बहुत बड़ी जो है ना नेमत है अल्लाह की तरफ से, भगवान की तरफ से, परमेश्वर की तरफ से। अगर आप ऐलान नहीं करते तो झूठे लोग खड़े होकर अपने जो है ना मूर्ति पूजा का या अपने जो है ना लिंगा लिंगों की जो ना पूजा पाठ का जो है ढोंग जो है ना शुरू कर देते थे। इस वजह से बर वक्त जो है आप वहां पर खड़े हुए, और आप अपने इरादे से नहीं बल्कि मिनजानी बल्ला आपको अल्लाह की तरफ से बताया गया कि तू ही चंद बसवेश्वर है, यानी उनका जो मौदा इंसान वह तू है, और आप जो है चंद बसवेश्वर का ऐलान करने के बाद में अपना कोई कलमा नहीं पढ़ाए, अपने कोई वजूद को जो है ना पेश नहीं करे, बल्कि अपने वजूद को सामने रखकर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ाए, और लोगों से ये बोले कि जिसका तुम इंतजार करे वो जब मुसलमान होकर इस्लाम का जो है पैरोकार है, और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहदा है, और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वाला है, तो तुम कैसे जो है ना लिंगों को पकड़ के नजात पा सकते, तुम कैसे जो है ना अपने धर्म के जो पुराने जो है ना अकीदों पर जो बने हुए हैं तुम्हारे जो खुदसाख्ता पंडित जो बना के रखे, बसवेश्वर के सिद्धांत से हटकर, बसवेश्वर के उसूलों से हटकर जो तुम लोग जो है ना अपने तौर पे बना लिए, उस पर रहकर तुम कैसे नजात पा सकते हैं। तो बहरहाल जो है उनके लिए एक बहुत बड़ी नेमत थी, इसलिए हजरत साहब कबला आलम फरमाते हैं कि चंद बसवेश्वर जो है ना मुसलमानों के लिए जरूरी नहीं है, लेकिन उन कौमों के लिए इस्लाम का रास्ता है, और यह कोई नई बात नहीं है। बल्कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने जब बैतुल मुकद्दस फतह करने के लिए आप गए, तो वहां पर जो है निशाना जो है ना ये ईसाइयों के पास लिखे हुए थे, जब बैतुल मुकद्दस पे जो उनके ईसाइयों का कब्जा था उसमें लिखे हुए थे कि हम तुम्हारे जो खलीफा है उनसे सुलह करेंगे। जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला सुलह करने के लिए गए, तो वहां पर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के निशानात लिखे हुए थे कि जो खलीफा मुसलमानों के आएंगे और उनके जिस्म पर 12 पेवन का जो है वो झुब्बा रहेगा, और सबसे बड़ा निशान ये था कि वो ऊंट की नुकेल पकड़ेंगे और उनका गुलाम जो है ना वो ऊंट पर बैठा हुआ। ये निशान देखकर जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला जब बैतुल मुकद्दस में दाखिल हुए, दाखिल होने के बाद जो है ना पूछे कि ऊंट पर बैठने वाले कौन, ये लोग ये आम लोग ये गुमान कर रहे थे कि ऊंट पर जो बैठे वो खलीफा है, और जो रस्सी पकड़े हुए हैं ऊंट की वो जो है ना वो गुलाम है,
लेकिन जो है वहां पर जो मुसलमान पहले से मौजूद थे वो कहने लगे कि नहीं, जो रस्सी पकड़े वो हमारे खलीफा है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला, और जो ऊंट पे बैठे हुए हैं वो जो है वो गुलाम है। और वो इसलिए हुआ था कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अदल इंसाफ के जो धनी थे, आप जो है थोड़ी देर खुद जो है ना ऊंट पे बैठते थे, थोड़ी देर जो है ना अपने गुलाम को जो है ना ऊंट पे बिठाते थे। जब जब आप बैतुल मकदस में दाखिल हो रहे थे तो उस वक्त आपकी बारी रस्सी पकड़ने की आई और आपके गुलाम की बारी जो है ना ऊंट पर बैठने की आई। तो आप गुलाम ये कह रहा था कि जो है हजरत आप ऊपर बैठिए क्योंकि लोग आपको देखने के लिए आएंगे, आप नुकेल पकड़ेंगे, मैं ऊपर बैठूंगा तो लोगों की जो है ना वो दिखेगा। तो आप फरमाते हैं कि इंसाफ के सामने जो है हमको लोगों की सूरत देखना नहीं है, बल्कि जो है लोग नाराज हो या राजी हो, हमको जो है रास्तबाजी पर हक पर चलना है। इस वजह से हजरत उमर हजरत नुकाल पकड़े। तो बहरहाल ये निशान देखकर उनकी किताब पहले से लिखा हुआ था, बेसाख्ता लोग जो है ना इस्लाम में दाखिल हुए। तो ये सुन्नत है, ऐसे बहुत से औलिया अल्लाह के मुतालिक लिखा हुआ है। मैं अगर इनके हवाले अगर देता रहूंगा तो वक्त जो है ना बहुत ज्यादा हो जाएगा, इसलिए तो ये जो हजरत साहब हजरत मौलाना सिद्दीक दिनदार साहब इनके पेशिनगोइयों को सामने रखते हुए उनको जो है इस्लाम की दावत देने के लिए और जो 800 साल से इंतजार कर रहे हैं एक सैयद के खानदान में इस तरह जो है ना रूहानी वजूद आएगा, तो वो इंतजार खत्म करने के लिए और जो है उनको हकीकी मानों में इस्लाम का रास्ता बताने के लिए, इस्लाम में दाखिल करने के लिए आप जो है अपना नाम चंद बसवेश्वर के सिद्दीक दीनदार चंद बसवेश्वर, तो ये जो है खुदा की तरफ से मुकर्रर करदा नाम है और इसमें जो है इस्लाम की इशाअत करने का बहुत बड़ा रास्ता है। इस वजह से आप जो है ना इस नाम को इख्तियार करें। और सिद्दीक दीनदार चंद बसवेश्वर हिंदू मुस्लिम यूनाइटर, क्योंकि आपसे पहले हिंदुओं की किताबों को मुसलमान जो है ना वक्त की नजर से यानी इज्जत की नजर से नहीं देखते थे। अरे ये क्या है कुफर कलाम, ये अगर पढ़े तो हमारा वजू टूट जाता, ये हिंदुओं की किताबों से हमको क्या लेना देना है। आज जो है पूरे हिंदुस्तान के अंदर बड़ी बड़ी जमातों के लोग हिंदुओं की जो है ना मजहबी किताबों को जो ना खंगाल रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं, लोगों को पढ़ पढ़ के सुना रहे हैं, लेकिन उस वक्त जो है कोई मुसलमान इस तरह हिम्मत नहीं करता था जाकर जो है उनको इस्लाम समझाने की। तो सबसे पहले मौलाना सिद्दीक दीनदार साहब आप जो है ना उनके मठों में जाकर उनके आध्यात्मिक ज्ञान को जो है ना इस्लामी तस्वुर के मुताबिकत करके समझाए कि जो तालीमात तुम्हारे पास मौजूद है वही कुरान करीम के अंदर मौजूद है, तुम इस्लाम में आ रहे हैं तो तुम्हारी तालीम घट रही नहीं है, बल्कि और जो ना इसके अंदर निखार कर और जो ना फिल्टर होकर तुम्हारे अंदर जो ना इस्लामी तालीमात पैदा, तुम्हारे सिद्धांत को जो ना और बढ़ावा मिल रहा है इससे। और कुरान का भी यही फरमान है, फीहा कुतुबुल कय्यिमा, कुरान जो है तमाम किताबों का मजमा है, सारी किताबें जो है वो कुरान पाक के अंदर है। तो बहरहाल इस तरीके से हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पैगाम को पहुंचाने के लिए मौलाना सिद्दीक दीनदार चंद बसवेश्वर साहब क़िबला क़द्दुसुल अज़ीज़ ने उनके बशारतों को अपने जो है वजूद से और अपने हालात ज़माना से दिखाकर जो है उनको दावत इस्लाम दिए और जो भेद भाव का जो लोगों के अंदर जो भूत जो ना सवार था उसको पाश पाश कर दिए, निकाल कर फेंक दिए और सारे इंसानों को जो है इस्लाम की तरफ आने का रास्ता बनाए। तो बहुत बड़ा ये जो ना अल्लाह की तरफ से तोहफा है और एक हिकमत अमली है तबलीग इस्लाम का, दीन इस्लाम को गालिब करने का। बहरहाल इसको अगर आप तफसीली तौर पर समझेंगे, हमारे मुबल्लिगीन की सोहबत में बैठेंगे तो आपको जो है ना बहुत ही सराहत के साथ मालूम होगा। वक्त ज्यादा हो रहा है। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ाना व इय्याकुम बिलायति ज़िक्रिल हकीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।